সিপাইজলা জেলাশাসক অফিসের উনচল্লিশ জন কর্মীকে শোকজ করলেন সিপাইজলা জেলার জেলা শাসক সিদ্ধার্থ শিব জসওয়াল সোমবার দুপুরে সংবাদ মাধ্যমের মুখোমুখি হয়ে জেলা শাসক সিদ্ধার্থ শিব জাসওয়াল জানান সরকারি অফিসে সরকারি কর্মী আসার একটা নির্দিষ্ট সময় রয়েছে এছাড়াও বেশ কিছু নিয়ম রয়েছে সরকারের আশা সরকারি কর্মীরা সরকারি নিয়ম মেনে নির্দিষ্ট সময়ের মধ্যে অফিসে আসবে যাতে করে সাধারণ মানুষ পরিষেবা পেতে পারে কিন্তু দেখা যাচ্ছে সিপাইজোলা জেলা শাসকের কার্যালয়ে প্রায় ৩৯ জন কর্মী বিলম্ব করে অফিসে আসে তাই তাদেরকে কারণ দর্শানোর নোটিশ দেওয়া হয়েছে কারণ দর্শানোর নোটিশের পরিপ্রেক্ষিতে সংশ্লিষ্ট কর্মীরা যে জবাব দেবে সেই জবাব খতিয়ে দেখে ব্যবস্থা গ্রহণ করা হবে বলে জানান তিনি तो इसी के इसी प्रिंसिपल को ध्यान में रखते हुए आ, हमने यहाँ पर सभी हमारे जो तो कर्मचारी बने डी एम ऑफिस में सी प्रकार से office, office में एस डी एम ऑफिस और बी डी ऑफिस में भी सबसे यही अपील किया है कि आप लोग टाइम भी आई और जो ऑफिस टाइमिंग है उसमें आप अपना काम कीजिए और उसमें टाइम निकल जाइए और हमारे यहाँ बायोमेट्रिक सिस्टम आधार बायोमेट्रिक सिस्टम से अटेंडेंस किया जाता है तो हमने देखा कि शुरुआत में ये जो लेट का है लेट ऑफिस का काफ़ी लोग आ रहे थे तो उसमें हम लोगों ने आधार इनेबल्ड बायोमेट्रिक सिस्टम तो के अनुसार जो देखा तो जो लेट जो ज़्यादा लेट पाए गए तो थे उनके अगेंस्ट करीब करीब ट्वेंटी नाइन थर्टी लोग ऐसे लोग तो हैं जिनको हमने शोकॉस दिया है और शोकॉस का इंटेंशन यही है कि लोग पक्चुअलिटी को फॉलो करें और जिस काम के लिए गवर्नमेंट ने हम लोगों को इंगेज किया है इसके लिए उस काम में हम लोग ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बेनिफिट लोगों पब्लिक को वेट ना करना पड़े और पब्लिक सर्विस जो और एक हो और